ऐसे ही लगता है ना। जी बढ़िया। بسم الله الرحمن الرحيم باب من سأل وهو قائم عالما جالسا وبه قال حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما القتال في سبيل الله فإن أحدنا يقاتل غضبا ويقاتل حمية فرفع إليه رأسه قال وما رفع إليه رأسه إلا أنه كان قائما فقال من قال لك تكون لكلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الكريم ونبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد باب من سأل وهو قائم عالما جالسا امام بخاری رحمہ اللہ کتاب العلم میں ایسے ایسے ابواب لا رہے ہیں کہ ان ابواب میں اہم ترین علمی آداب اور علم کے مسائل علم کا طور طریقہ اور خاص طور پہ وہ طور طریقے جو کہ عام طور پہ مسلمانوں میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید یہ طریقہ غلط ہے اور امام بخاری رحمہ اللہ چونکہ حافظ الحدیث ہیں بہت بڑے حدیث کے امام ہیں تو احادیث میں جو اصل مقاصد ہے یا حدیث کے اندر جو شان ورود ہے اس کے علاوہ بھی امام بخاری رحمہ اللہ حدیث پہ نظر رکھتے ہیں کہ اس حدیث میں جس بات کے لیے یہ روایت نقل کی گئی ہے اس کے علاوہ کون سا مسئلہ ثابت ہو رہا ہے۔ سمجھ میں آئی بات؟ اور مثال آپ کے سامنے ہے کہ باب قائم کیا ہے، یہ باب ہے کہ پوچھنے والا کھڑا ہوا ہو اور عالم بیٹھا ہوا، حالانکہ حدیث میں جو سرت کلام ہے جس چیز کے لیے کلام لایا گیا ہے وہ یہ نہیں ہے بلکہ وہ جہاد کے لیے لایا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سا جہاد اصل جہاد ہے، آپ نے فرمایا جو اللہ کے کلمے کی سربلندی کے لیے کیا جائے وہ اصل جہاد ہے۔ لیکن امام بخاری رحمہ اللہ یہاں سے جو محل استشہاد بنا رہے ہیں وہ اس حالت کو بنا رہے ہیں جو حالت سائل اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان مکالمے کے وقت موجود تھی، اور فرمایا کہ یہ باب ہے من سألا کہ کسی نے سوال کیا، وہو قائم اور سائل کھڑا ہوا ہے، عالما جالسا مفعول به ہے اور عالما بیٹھا ہوا ہے۔ سوال کیا ہوا؟ قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما القتال في سبيل الله، اے اللہ کے رسول یہ جو قتال فی سبیل اللہ کہلاتا ہے اس کی بڑی فضیلت ہے، اس میں لوگ اپنی جان کٹا دیتے ہیں، اس کے لیے انسان اپنی پوری کوشش کرتا ہے اور سب کچھ کے لیے انسان تیار ہے، لیکن انسان اپنی زندگی کو ختم کر دے یہ واقعتاً سنجیدہ ہے، حق ہے، سچ ہے۔ فرمایا فَإِنْ أَحَدَنَا يُقَاتِلُ غَضَبًا، ہم میں سے بعض لوگ لڑائی جھگڑے کرتے ہیں غصے کی وجہ سے، وَيُقَاتِلُ حَمِيَّا اور بعض لوگ جہالت والی نسل پرستی کی وجہ سے لڑائی جھگڑے کرتے ہیں،
सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि मैं इस इलाके का हूँ और तुम इस इलाके के नहीं हो, और एक आदमी दूसरे पे चढ़ दौड़े, इसको कहते हैं हमिया। ये जाहिली ज़माने की तंग नज़री वाली बातों पे लड़ना, किसपे? जाहिली ज़माने की तंग नज़री वाले अक्ल और खिरद लेके और उसके ऊपर फिर लोगों के साथ कत्ल क़त्ल करना, लड़ाई करना, ये मेरा दुश्मन है, ये मेरी ज़बान नहीं बोलता, ये मेरे सूबे का नहीं है, ये मेरे ज़िले का नहीं है, ये मेरे गांव का नहीं है, ये सब दौरे जाहिलियत की बात है। या यो नासो इन्ना खलकनाकुम मिन ज़िकर व उन्सा व जअलनाकुम शुउबन व कबाइल लितआरफू। अल्लाह ने हमें और आपको जितनी ज़बानों पे पैदा किया है, जितने कबाइल पे पैदा किया है, जितनी अकवाम पे पैदा किया है, जितने रंग और नस्ल में पैदा किया है, ये अल्लाह की तरफ से लितआरफू, हम पे अल्लाह का फ़ज़ल है कि हम नामालूम नहीं है, हम कोई बग़ैर अते पते के नहीं हैं, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा हसल और हमारा नसब दोनों महफूज हैं, और इस्लाम में उसके लिए अल्लाह ने ये सारी सिलसिलों को इसलिए इजाज़त दी है ताकि मुसलमान एक दूसरे को अच्छी तरह पहचान सके। ठीक है, तो ये एक शख्स ने सवाल किया, फ़इन्ना अहदना युकातिलु ग़ज़बा, हम में से कुछ लोग दुश्मनी की वजह से लड़ाई करते हैं, ग़ज़ब गुस्से की वजह से, वो युकातिलु हमिया, और कुछ लोग जो कताल करते हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ कौमियत की बुनियाद पर करते हैं। किसकी बुनियाद पर? कौमियत के बुनियाद पर। फ़रफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर उठाया, क़ाला वमा रफ़ा इलैहि रासहु इल्ला अन्नहु काना क़ाइमा। रावी कहते हैं अभी मूसा के पैगंबर ने सर नहीं उठाया मगर ये कि पूछने वाला आपके सामने खड़ा था। ये है वो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह तआला अलैह इस्तिशहाद। वमा रफ़ा इलैहि रासहु इल्ला अन्नहु काना क़ाइमा, नहीं सर उठाया पैगंबर ने मगर ये कि वो खड़ा था, ये नहीं था कि बैठा हुआ था सामने, बल्कि कुछ फासले पे खड़ा हुआ था। फ़क़ाला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन क़ातला लितकूना कलिमतुल्लाहिल उलिया, जिस किसी ने क़िताल किया सिर्फ़ और सिर्फ एक मकसद के लिए, और वो क्या है? बजुस खुदा के किसी के हुजूर में अपना सर नियाज झुकाया न जाएगा। जिस धज से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है। क्या? जिस धज से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है। और ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई बात नहीं। लितकून कलिमतुल्लाही अलउलिया, ताकि अल्लाह का कलिमा बुलंद हो जाए, अल्लाह के दीन को इज्जत मिले, अल्लाह तबारक व तआला के दीन के जो शायर हैं उनको ज़माने के अंदर एहतराम मिले। ये है जिहाद। फहुआ फी सबीलिल्लाह, ये जो लड़ाई होगी अल्लाह के रास्ते में होगी। अगर किसी ने ज़बान की वजह से लड़ाई की, मुर्दार है। किसी ने अपनी कौम के लिए लड़ाई की, मुर्दार है। किसी ने अपनी रिश्तेदारी और दुश्मनी में लड़ाई की, मुर्दार है, गलत चीज़ है। असल जिहाद फी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में कौन सा है? मन क़ातला लितकून कलिमतुल्लाही अलउलिया, कुरान करीम में भी है, व कलिमतुल्लाही अलउलिया, अल्लाह का दीन, अल्लाह की तौहीद और अल्लाह के अहकाम, वो ज़मीन के ऊपर इज्जत पाएंगे और उनका एहतराम होगा। जी। باب السؤال والفتيا عن رمي الجمار وبه قال حدثنا ابن عالم قال حدثنا عبد العزيز بن باب السؤال والفتيا عند رمي الجمار كتاب العلم سے مسلسل کا اہم ترین مسئلہ وہ یہ ہے کہ حج کے موقع پہ رمی الجمار یعنی شیطانوں کو کنکر مارتے کے دوران میں
अगर कोई मुसलमान हाजी आलिम के पास आ जाए और मुसलह के पास आ जाए और उनसे मसला पूछना चाहे, तो आलिम और मुसलह को चाहिए कि वो मुसलमान की रहनुमाई करे, और ये ना हो कि वो इस वजह से कि मैं एक अमल कर रहा हूँ, जिस तरह नमाज में बात नहीं हो सकती, जिस तरह तिलावत में बात नहीं होनी चाहिए, तो रमयुल जमार में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल इससे मुख्तलिफ रहा है। और रमयुल जमार में आपके खिदमत में सहाबे किराम आते थे और आप उनसे बात भी करते थे और उनको मसला भी समझा देते थे। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इस्तदलाल फरमाया कि ये साबित हुआ कि हज के अरकान की अदायगी के दौरान दीनी मसला किसी को बताया जा सकता है और इससे अमल के अंदर कोई हरज वाकई नहीं होगा। जी وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا عبد العزيز بن ابي سلمة عن الزهري عن عيسى بن طلحه عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم عند الجمره وهو يسأل فقال رجل يا رسول الله ما حاط قبل ان ارمي فقال ارمي ولا حرج قال رجل يا رسول الله एक सहाबी आए और कहने लगे अल्लाह के रसूल नहर तो कबला अन अर्मिया मुझसे गलती हो गई और वो ये कि मैंने जो कुर्बानी कर ली और कबल इसके कि मैं रमी करता। फ़काल इर्मी वला हरजा हज़रत ने फरमाया तुम रमी कर सकते हो और तुम पे कोई गुनाह नहीं है। क़ाल आखर या रसूल अल्लाह हलक तो कबला अन अनहरा दूसरे ने कहा है अल्लाह के रसूल मुझसे भी गलती हो गई, आप जानते हैं ये हज के चार अफ़ाल हैं और हनफिया के नज़दीक इसमें तरतीब भी लाजिम है, तफसीलात आपको बताई जा चुकी हैं। कहने लगा मैंने नहर कर लिया पहले इससे कि मैं रमी, नहीं मैंने सर के बाल काट लिए। क्या किया? सर के बाल काट लिए कबला अन अनहर कबल इसके कि मैं नहर करता। वो अमाल कौन से हैं जिनमें तरतीब ज़रूरी है? हाँ, उसमें सबसे पहले तो रमयुल जमरात है, फिर नहर है या हलक है, हलक है, फिर नहर है और फिर तवाफ़ ज़ियारत है। इन चार अमाल में अगर कोई तरतीब ख़राब हो जाती है या तकदीम व ताखीर हो जाती है तो हनफिया के नज़दीक उसके ऊपर दम आता है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इफ़अल वला हरज कर लो तुम और तुम पे कोई गुनाह नहीं है। फमासो इला अन शयइन क़द्दिमा वला उख़िरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं पूछा गया किसी चीज़ के हवाले से जो तकदीम हो गई थी, पहले बाद में करने का काम था लेकिन क़द्दिमा तकदीम हो गई पहले कर लिया, व उख़िरा पहले करने का काम था लेकिन ताखीर हो गई। इल्ला काला मगर ये कि आपने सबसे कहा इफ़अल वला हरजा करो और तुम पे कोई गुनाह नहीं है। उलमाए किराम इसमें बहुत ज़्यादा तफसील फरमा चुके हैं और कुछ हैरान भी हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज के मौके पे इतनी ज़्यादा आसानी मुसलमानों के लिए पैदा फरमाई, इतनी ज़्यादा फराख दिली कर फरमाई और आपने हर मुसलमान से यही कहा इफ़अल वला हरजा करते जाओ और तुम पे कोई गुनाह नहीं है। इसकी क्या वजूहत हो सकती हैं? एक जवाब आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद शारे अलैहिस्सलाम और इसी तरह हदीस में आता है अल हज अरफा, जो हज का असलुल असल रुकन है वो अरफा है। अगर हाजी ने मैदान अरफात में हज के अहराम की हालत में चंद सेकंड के लिए वकूफ़ कर लिया तो ये हाजी हाजी कहलाएगा, और अगर किसी को अरफे का वकूफ़ नसीब नहीं हुआ तो उसको आप हाजी नहीं कह सकते। समझ में आई बात? पहली बात ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी जवाबात हैं ये वकूफ़ अरफा के अगले दिन है, रात मुज़दलिफा में गुजरती है फिर अगले दिन हल्क और नहर होता है, और मुसलमानों का अरफा हो चुका
इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फाल वला हरजा, करते जाओ और तुम्हारे ऊपर कोई गुनाह नहीं है। दूसरा जवाब ये दिया जाता है फाल वला हरजा कि ये अमल तुम्हारा काबिल कबूल है और तुम पे कोई पकड़ नहीं है बशर्ते कि तुम शरीय कायदों को पूरा करो। क्या ये अमल तुम्हारा काबिल कबूल है और तुम पे कोई वबाल नहीं है, तुम पे कोई पकड़ नहीं है बशर्ते कि आप शरीयत मुतहरा के कायदे और कवानून के मुताबिक चलें, तो उसमें दम भी आ जाएगा, उसमें छोटी जिनायत पे सदका भी आ जाएगा, और उसमें अगर किसी से जिनायत नहीं हुई तो एफाल वाला हरजा, करते जाओ और तुम्हारे ऊपर कोई गुनाह नहीं है। तीसरा जवाब ये है, ये गौर से सुन रहा हूँ ना ये बातें, हाँ, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ ला रहे हैं हज्जतुल वदा में, खुद मौके पे मौजूद हैं, तो जो मुसलमान हैं वो हदीसुल अहद हैं। क्या है? उनका इस्लाम नया नया है, उनका शरीयत और उनका कलिमा पे ईमान लाना वो नया नया है, और अभी आगे एक बाब आ रहा है। इमाम बुखारी ने बाकायदा बाब कायम किया है कि ये बाब है कि कभी कभी अहम तरीन मसाइल को बयान नहीं किया जाता, आलिम रुक जाता है इस खौफ से कि कौम फितने में पड़ जाएगी। क्या ये बाब है कि कभी ऐसे मसाइल शुरू में बयान नहीं किए जाते कि जो सुनने वालों को समझ में ना आए और न समझने की वजह से वो लोग मुश्किल में पड़ जाएं। इसलिए और दलील में इमाम बुखारी वो हदीस लेके आए हैं कि हज़रत आयशा से किसी ने पूछा कि आपसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबा के बारे में कोई बात कही थी? हज़रत आयशा ने फरमाया हाँ कही थी, और फरमाया था अगर तेरी कौम नई नई इस्लाम में ना आई होती तो मैं काबा को तोड़ देता और मैं काबा को दोबारा बनाता, और इसके दो दरवाज़े होते, एक दरवाज़ा दाखिल का होता और एक दरवाज़ा खारिज का होता, और हतीम भी काबा में शामिल हो जाता, लेकिन इनमें से कोई अमल भी पैगंबर ने नहीं किया। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह उसको दलील बनाते हैं कि हर काम हर वक्त करने का नहीं होता है, हर बात हर वक्त करने की नहीं होती है, बल्कि मौका महल मुनासिब का इंतज़ार करना ये एक आतिल और सलीमुल अक़ल इंसान की निशानी। और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हाँ हिकमत के गंजीना हैं, और आप तो उम्मत के लिए अक़ल व ख़िरत का बहुत बड़ा सामान हैं, इसलिए आपने कुछ मसाइल में नरमी फरमाई और जिन मसाइल में गुंजाइश थी वहाँ आपने गुंजाइश करते हुए मुसलमानों के लिए दीन का दामन बहुत वसी कर दिया, और इसलिए ताकि लोग परेशान ना हों और दीन से बददिल ना हो जाए। वलौ कुंत फज़्ज़न ग़लीज़ल क़ल्बि लनफ़ज़्ज़ू मिन हौलिका फ़ाफ़ु अन्हुम वस्तग़फ़िर लहुम वशाविरहुम। है पैगंबर, इनको आप हर चीज़ में शरीक किया करें, इनसे बात किया करें, इनसे मशवरा किया करें, और अगर खुदा ना खास्ता आप तुरशरू होते तो ये सारे के सारे मुसलमान चले जाते, आपके साथ कोई ना बाकी रहता। तो इसका बिल्कुल उलट कर लो। अल्लाह तबारक व तआला ने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इज्तिमाईयत अता फरमाई, जो आपको मरकजियत अता फरमाई, इससे बड़ी उम्मत किसी और पैगंबर की नहीं है। समझ में आई बात? इफ़ाल वाला हरजा, इस पर आपको बाकायदा तकरीर करनी पड़ेगी, वरना सीधा सीधा तर्जुमा से मसला हल नहीं होगा। इफ़ाल वाला हरजा, करते जाओ और तुम पे कोई गुनाह नहीं। कैसे गुनाह नहीं, हालांकि दम है और जिनायात उनसे हो रही हैं। जवाब यह है कि हम कौन होते हैं इस किस्म के सवालात करने वाले? जिनायात और ये सारी चीज़ें तो आइम्मा और मुकल्लिदीन के लिए हैं, जबकि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर हैं, साहिब वही है। ऐन मुमकिन है कि अल्लाह की तरफ से कुछ उलूम की वो हिकमतें जो हमारे और आपके सामने नहीं हैं, उसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे जवाब दिए हैं। जी, जी
باب قول الله تعالى وما أوتيتم من العلم إلا قليلا और नहीं दिया गया तुम्हें इल्म मगर थोड़ा ही दिया गया है। सूफी जी, बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को जो ज़िंदगी अता फरमाई है उस ज़िंदगी में दो पहलू हैं। एक ज़िंदगी का पहलू, गौर से सुनना ये बातें, हाँ चश्माई इम्तहान का चांद नज़र आ रहा है, किसका सहमाई का, हाँ एक ज़िंदगी यानी एक जो उसकी ज़िंदगी का पहलू है वो है जिस्मानी, उसके सर है, उसके पाँव हैं, उसकी उंगलियां हैं, उसको खाना चाहिए, उसको पानी चाहिए, उसको दवाई चाहिए, उसको कपड़ा चाहिए। और एक उसकी ज़िंदगी का पहलू है रूहानी, कि उसके अंदर रूह है और उस रूह की भी तमाम वो सिलसिले हैं। अल्लाह ने उसको भी ऐसी सिफात से नवाजा है कि बाज़ औक़ात वो जिस्म से ज़्यादा भारी होता है और जिस्म से ज़्यादा उसकी अहमियत हो जाती है। ठीक है, इस रूह के बारे में हमेशा से इंसान सोचता भी है, हमेशा से इंसान इसकी हकीकत को जानने की कोशिश भी करता है। और ज़िंदा और मुर्दा में जो फ़र्क है वो रूह की मौजूदगी या ना मौजूदगी का है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा की एक इलाके में तशरीफ़ ले जा रहे थे और रास्ते में कुछ यहूदी बैठे हुए थे। यहूदियों ने जब आपको देखा, ज़ाहिर बात है आपके इल्म, आपके कमालात, आपके इरशादात, उसका चर्चा मशरिक़ व मगरिब में हो चुका था। तो यहूदियों ने आपस में कहा कि पैगंबर मोहम्मद से कोई सवाल पूछते हैं। और कुछ लोगों ने कहा ना पूछो, अगर पूछ लिया तो ऐसा जवाब मिलेगा कि फिर पशेमान होगे कि मैंने क्यों पूछा। हाँ, क्योंकि वो तो सच फरमाते थे और इस्लाम तो हकीकत को सामने लाता है। इज़ा जाअकल मुनाफिकून क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह, अल्लाह का जवाब सुनो, वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूलु वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून। ये जो आए हैं ये बात सच्ची करते हैं लेकिन अल्लाह गवाही देता है कि इनसे बड़ा झूठा कोई और नहीं। और हदीस में भी एक जगह आता है, इबलीस ने जब हज़रत अबू हुरैरा को धोखा देने की कोशिश की, आपने फरमाया कान काज़िबा वकाला सादिका, क्या कान काज़िबा वकाला सादिका, झूठा है लेकिन बात सच्ची की है उसने। उसने कहा था आयतुल कुर्सी पढ़ते रहो तो मैं करीब नहीं आ सकता हूँ, तो आपने क्या फरमाया कान काज़िबा वकाला सादिका, झूठा है लेकिन बात सच्ची कर रहा है। समझ में आई बात? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी कमाल से यह जवाब दिया है कि एक लम्हे के लिए भी हमारा ये अकीदा पैदा ना हो जाए कि हम इबलीस को सच्चा मानते हैं। इबलीस को सच्चा नहीं मानते, उसने जो बात बताई है वो बात सच्ची है। ठीक है, तो ये फैसला हुआ कि पैगंबर से सवालात किए जाएं। और उन सवालात में एक सवाल ये भी किया गया कि रूह के बारे में बताइए। सूफी जी, असल में इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह किताब तफसीर में एक रिवायत लेके आए हैं और उसमें मुशरिकीन मक्का ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यहूद की बातों में आके पांच सवालात किए थे। कितने? पांच सवालात किए। पहला सवाल, यूसुफ मिस्र कैसे पहुंचे, हालांकि हज़रत याकूब तो शाम के रहने वाले हैं। अलिफ लाम रा तिल्का आयातुल किताबिल मुबीन इन्ना अनज़लनाहु कुरआनन अरबिया नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़सस, सूरह यूसुफ जो नाजिल हुई जिसके जवाब में नाजिल हुई। समझ में आई बात? क्या याद करोगे सूफी जी, तुम्हें तो सूरह यूसुफ का नुज़ूल किसी ने ऐसे नहीं समझाया होगा। दूसरी ही बात,
दूसरी बात ये थी कि रूह क्या चीज़ है, रूह के बारे में बताइए। वयसअलूनक अनिर रूह कुल रूह मिन अम्रि रब्बी वमा उतीतुम मिनल इल्मि इल्ला कलीला। दो बातें हो गई। तीसरी बात, ज़ुल्करनैन कौन था? वयसअलूनक अन ज़ुल्करनैन। अस्हाबे कहफ कौन थे? हाँ, क्या है वो? वतहसबुहुम ऐकाज़ा वहुम रुकूदुन वनुक़ल्लिबुहुम ज़ातल यमीन वज़ातल शिमाल वक़ल्बुहुम बासितुन ज़िराअैहि बिलवसीद। उसका जवाब भी आ गया। कितने हो गए सवालात? चार सवालात हो गए, एक रह गया पांचवा। वो कौन से आदमी थे जिनसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मिलने के लिए कहा गया था? व इस क़ाल मूसा लिफ़ताहु ला अब्रहु हत्ता अबलुगा मजमा अल-बहरैन व अम्दिया हुकुबा। सिर्फ एक सूरह कहफ में अल्लाह ने इनके तीन एतराज़ात का जवाब दिया, और एक का जवाब सूरह इसरा में आ गया और एक का जवाब सूरह यूसुफ में आ गया। ये किताब तफ़सीर तिर्मिज़ी शरीफ में पाँच सवालात मुशरिकीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाए किए थे, आपने उनका पाँच का दवाब जवाब दिए हैं, एक का जिक्र इधर भी आ गया है। और इस तरह भी हुआ है कि मुशरिकीन ने भी वही सवाल किए, यहूद ने भी वही सवाल किए, ये भी हुआ है। और ये मिसाल आपके सामने है। रूह किसे कहते हैं? रूह अल्लाह के हुक्म को कहते हैं। कुरान करीम का जवाब ये है, जब तक अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म बंदे के मरने का नहीं हुआ है, उसमें रूह मौजूद है और वो जिंदा है। ख्वाह वो खा भी नहीं सकता, पी भी नहीं सकता, बात भी नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता, लेकिन वो जिंदा है। और जब अल्लाह का हुक्म आ जाए तो जितना बड़ा पहलवान और जितना भी सेहतमंद हो, हाँ, एक ही लम्हे में वो ख़त्म हो जाता है। एक ही शौखी में तुमने वो लोग खो दिए, पैदा किया फलक ने जिन्हें खाक छान कर। हाँ, ये सेकंड भी नहीं लगता। कैसे कैसे प्यारे प्यारे लोग चंद ही लम्हात में इस आलम फ़ानी से चले जाते हैं आलम आखिरत की तरफ। और फिर कुछ भी कर लो, हाँ, अब उन्हें ढूंढ चरागे रुख ज़ेबा लेकर ढूंढते रहो, उनको कहीं पे नहीं मिलेंगे। सिर्फ उनकी यादें और उनके अकवाल, उनकी वाइज और उनकी नसाए वो बाकी रहती हैं। अल्लाह ताला हमारे लिए उसी को इस्तेकामत का सामान बनाए। बोलो आमीन। ठीक है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रूह के बारे में सवाल किया गया, आपने उसका जवाब दिया है। पढ़ो इबारत जी। وبه قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال بين أنا أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم یہ سليمان بن مهران امام بخاری اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے استاذ بھی ہیں، امام اعمش جو کہلاتے ہیں۔ ہاں، یہ ذہن میں رکھنا، جیسے ابراہیم نخعی حضرت کے استاذ ہیں، جیسے حماد حضرت کے استاذ ہیں، اسی طرح سليمان بن مهران بھی امام بخاری کے مصر بھی ہیں، امام ابو حنیفہ کے اور استاذ بھی ہیں۔ جی، فی قریب المدینہ، یہ قطف کی طرح پڑھا جاتا ہے، مدینہ کے کچھ ناہموار علاقے میں، ہاں، مدینہ کا جو نامناسب علاقہ ہے اس کو کہا گیا۔ جی، وہو یتوکو علی عصیب، حضرت ٹیک لگائے ہوئے تھے، حضرت سہارا لے رہے تھے لاٹھی پہ جو حضرت کے پاس تھی، عصیب عصا۔ فمر بنفر من اليهود، یہودیوں کی ایک جماعت کے قریب سے آپ گزرے۔ فقال بعضهم لبعض سلوه عن الروح فقال بعضهم لا تسألوه لا يجيء فيه بشيء تكرهونه۔ کچھ نے کہا نہ سوال کرو، اس لیے کہ حضرت کا جواب کچھ ایسا ہوگا، ہو سکتا ہے کہ اس میں تمہاری بے عزتی ہو، تمہیں پسند نہ آئے۔ اور ویسے بھی جب آپ تعنت کے لیے سوال کرتے ہیں، شرارت کے لیے سوال کرتے ہیں، تو اس سوال کا جواب بھی پھر وہ بقدر سوال کے ہوتا ہے۔ تو عین ممکن ہے کہ پیغمبر سمجھ جائیں کہ یہودی مجھے تنگ کر رہے ہیں اور ایسا جواب دے دیں کہ وہ جواب آپ کے لیے تکلیف کا سبب بنے۔ فقال بعضهم لنسألن، بعض نے کہا ہم تو پوچھ کے رہیں گے۔ فقام رجل منهم، ایک آدمی کھڑا ہوا، فقال یا ابا القاسم، اے ابا القاسم، آپ کی کنیت، مر روح، روح کیا چیز ہے؟
फसकता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हुए। फकुल तो इन्नहु युहा इलैहि, सहाबी फरमाते हैं मैंने कहा, मैं समझ गया कि हज़रत के ऊपर वही का नुजूल शुरू हो चुका है। फकुम तो मैं हज़रत से थोड़ा फासले पे खड़ा हो गया। फलम मन जला, जब आप से वो कैफियत जाती रही, परेशानी के आसार जाते रहे, जब आपकी तबीयत बहाल हुई, फ़काल वयसलून कान रूह, या आपसे रूह के बारे में पूछते हैं, कुल रूह मिन अम्र रब्बी, आप फरमा दीजिए कि रूह मेरे रब के हुक्म का नाम है। वमा ऊतू मिनल इल्म इल्ला कलीला, और नहीं दिया गया है उनको इल्म मगर बहुत थोड़ा ही। قال الأعمش, सुलेमान इब्ने मेहरान फरमाते हैं, हा कज़ा फी क़िरातिना, इसी तरह हमारी क़िरात में है, वमा ऊतू, क्या वमा ऊतू। इमाम इब्न जज़री की किताब अन्नशर फी क़िरात अल-अशर, पहले भी इसका नाम लिखवा चुका हूँ, ये क़िरात में दस्तावेज और बुनियाद की हैसियत रखती है। इब्न जज़री की अन्नशर फी क़िरात अल-अशर, और यहाँ पे ये मसला याद रखिएगा कि हमारे जितने भी मोतबर फतावा हैं, शामी, हिंदिया, काजी खान, तातार खानिया, वलवलाजिया, इन सब में एक मसला मुत्तफक है, और वो मसला ये है कि आवाम के सामने, मुसलमानों के सामने, लोगों के सामने जब एक आलिम, एक मुहद्दिस, एक फकीह और एक उम्मत का रहनुमा तिलावत करे, दीन का कुरान करीम पढ़े, तो उसमें शाज तिलावत ना करे। क्या ना करे? शाज तिलावत ना करे। हज़रत वाली साहब रहमतुल्लाह अलैह किस्सा सुनाते थे कि वहाँ सुबह सरहद में एक आलिम थे, वो मदीना से पढ़ के आए थे, बड़ी ज़बरदस्त क़िरात अशरा के इमाम थे। उन्होंने नमाज़ पढ़ाई अपनी मस्जिद में, नो तिलावत से बलबल शानदे हो को अजीब अजीब तिलावत की। हाँ, फिर थोड़ी देर बाद मौका आया, जामे हक्कानिया चले गए, तो वहाँ भी लोगों ने उनसे कहा आप नमाज़ पढ़ाई, तो वहाँ पे नमाज सीधी सीधी पढ़ाई। तो हज़रत फरमाते थे हम कमज़ोर मुला है, वह कमज़ोर मुला बांध बांधे, हाँ सो ईमानदार आड़ी, तो हम उस वक्त नए नए उलमा हुए थे, छोटे थे, तो हमारे सामने उसको, उसने हमें रोब झाड़ा कि देखो मैं ऐसा भी पढ़ सकता हूँ, मैं ऐसा भी पढ़ सकता हूँ। लेकिन जब हक्कानिया चले गए, वहाँ बड़े बड़े उलमा थे, माल थे, अभी ना ऊँचा शुआ, फिर नहीं पढ़ सकता था, फिर बिल्कुल जैसे सीधा सीधा हफ्स की क़िरात है, बस उस तरह पढ़ा और नमाज ख़त्म की। तो ये है असल मसला कि जो इन चीज़ों को जानते हैं, जो इनसे वाकिफ़ हैं, जो इसकी बारीकियाँ और नुकात को समझते हैं, उनके सामने आप पूरी रात महफिल उसने किरात करें। लेकिन एक गरीब आवामी आदमी, उसको सीधा सीधा सूरह इखलास पढ़नी नहीं आती है, आप उसको साथ किरात में सूरह इखलास सुना रहे हैं, उसको के क्या करेगा ऐसे, समझ में आई बात। तो बहरहाल इसलिए याद रखिएगा कि ये किरात का फ़र्क इमाम बुखारी क्यों लाए हैं, अल्लामा हाँ इब्नुल हमाम और इसी तरह अल्लामा ऐनी, ये लोग हैरान भी हैं, और इन्होंने कहा है सही बात ये है कि ये आमश की किरात थी तो इमाम बुखारी लेके आ गए, वरना वमा होती तो मिनल इल्म इल्ला कलीला, वो मुतवातिर किरात है और वही किरात पढ़ी जाएगी। इमाम बुखारी आप हजरात के इल्म में इजाफा करना चाहते हैं कि एक किरात इस आयत की इस तरह भी है, वमा ऊतो मिनल इल्म इल्ला कलीला, लेकिन ये किरात आप इख्तियार नहीं करेंगे मगर सिर्फ बयान करने के लिए, वरना असल किरात जो मुतवातिरा है और जो हफ्स की किरात है, या जो दूसरे अफ्रीका वाले हैं वो हमज़ा की किरात या वर्ष की पढ़ते हैं, जो जिस इलाके में मुतवातिर होगी उसी किरात से पढ़ा जाएगा, और ज़्यादा आगे पीछे करने की उसको ज़रूरत नहीं है। जी किधर तक पढ़ लिया? वमा ऊतू मिनल इल्म इल्ला कलीला, ठीक है जी। बाबु मन तरका बाज़ल इख्तियारी, ये बाब है कि बाज़ पसंदीदा चीज़ें छोड़ दी जाती हैं, ये इख्तियार बमाने मुख्तार के है, बाज़ पसंदीदा चीज़ें
छोड़ दी जाती हैं मखाफता, इस खौफ की वजह से, अयक्सुर फहम बादिन्ना से, कि बाज़ लोगों की अकलें इस तक नहीं पहुंच सकेंगी, नहीं समझ सकेंगी कि क्या कहना चाह रहे हैं। फ़यकाऊ फ़ी अशद्द मिन्हु, उसकी वजह से जो फितना खड़ा होगा वो ज़्यादा बड़ा होगा, वो ज़्यादा मुश्किल होगा। फ़ी अशद्द मिन्हु, ज़्यादा सख्त मुश्किल में पड़ जाएंगे। इसलिए आलिम को चाहिए कि वो लोगों के सामने ऐसे मसाइल बयान करें कि उन मसाइल में कोई लगी लिपटी ना हो, उन मसाइल में कोई ढकी छुपी ना हो, उन मसाइल में कोई मुतशाबहात ना हो, साफ सुथरी वाज़ह बात करे और अपने मौक़िफ़, अपने ईमान, अपने अकीदे को डंके की चोट पे बयान करे। और हाँ, जो मसाइल अवाम के समझने के नहीं हैं उनसे दूर रहे और उनसे परहेज़ करे तो बेहतर। इस सिलसिले में एक वाक़या याद रखिएगा। क्या वाक़या? वो ये कि इमाम तहावी, बहुत बड़े आदमी आप जानते हैं, मिस्र के बड़े आलिम हैं, और इनके ज़माने में इनसे बड़ा आलिम कोई नहीं था। इमाम तहावी का और मिस्र के जमहूर उलमा का इख्तलाफ हो गया एक मसले में। क्या हो गया? इख्तलाफ हो गया। और वैसे भी इमाम तहावी रहमतुल्लाह हनफी हैं और मिस्र के अक्सरियत जो है वो शाफिया है। और बादशाह को ये बात का अंदाज़ा हो गया कि इस मसले में तहावी बहुत मजबूत है और जो बाकी उलमा हैं उनके दलाइल कमज़ोर हैं, कोई ख़ास उसमें दम नहीं है। बादशाह ने एक मजलिस सजाई और मजलिस में उसने तमाम उलमा को जमा किया, आओ तहावी का मसला समझो, और सारी दुनिया के उलमा को सामने बैठाया, इमाम तहावी को अपने साथ तख्त पर बिठाया। जब मजलिस लग गई और कलाम शुरू हो गया तो इमाम तहावी रहमतुल्लाह ने बादशाह से कहा कि एक बहुत बड़ा मसला पेश आ गया है। बादशाह ने कहा, क्या मसला है? कहने लगे कि वो असल में मसला जो उलमा का है वो सही है और मैं गलत हो गया। बादशाह बड़ा हैरान कि पहले तो आपने इनकी शद्द मत से इनकी मुखालिफत की और इनके खिलाफ दलाइल पेश किए, अब मैं आपका मसला नाफिज कर रहा हूँ तो आप फरमा रहे हैं कि गलत हो गया। फरमाया, जी इसी तरह है, ये जो तमाम उलमा जमहूर कह रहे हैं ये बात सही है और मेरी बात गलत है। अच्छा जी, भाई मजलिस को ख़त्म किया जाता है, फिर तो मसला ही ख़त्म हो गया। बादशाह सलामत उठ के चले गए, उलमा ने बड़ा शोर हंगामा किया। इमाम तहावी रहमतुल्लाह ने कहा, सुनो आराम से बैठो, बात ज़्यादा शोर ना करो, मसला अभी भी मेरा सही है और मुझे मालूम है कि तुम सारे के सारे गलत हो, लेकिन बादशाह ने उलमा को आवाम के सामने बेवकूफ़ किया और मेरा ईमान मुझे इजाज़त नहीं देता कि मैं अहले इल्म को अपने मसले की आड़ बना के बेइज्जत करूँ। यह होता है उलमा का जो इखलास, उलमा का जो मेयार होता है। इमाम तहावी रहमतुल्लाह ने बाद में फिर उनको ऐलान किया कि तुम लोग ज़्यादा खुशफहमी में ना रहो, मसला मेरा सही है, शुक्र करो मैंने तुम लोगों की इज्जत बचाई। और वहाँ पर इमाम तहावी ने बादशाह के सामने खुलेआम ऐलान किया, मेरा मसला गलत है। बाद में फिर फरमाया, मेरा मसला सही है, लेकिन तुम लोगों को जो बादशाह ने बेइज्जती की वो मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई। ये है जो बाब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने कायम किया कि बहुत सारी चीज़ें इख्तियारात की होती हैं लेकिन वो छोड़नी पड़ती हैं। बच्चों वाली आदतें छोड़ दीजिए, माँ ज़बर माँ और अरस जमा, और बेसब्री की आदत छोड़ दीजिए, अपनी मिजाज में तहम्मुल लेके आएं, अपने मिजाज में समझ लेके आएं, अपने मिजाज में हिलम लेके आएं और हर चीज़ को कई जावियों से देखने की कोशिश करें, उसके बाद फिर अल्लाह से मदद मांग के किसी नतीजे पे पहुंचने की कोशिश करेंगे तो उम्मीद है कि अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा। लेकिन याद रखिएगा, इमाम तहावी का अमल ये आपकी ज़िंदगी का सबक होना चाहिए। ये शब जुमा में भी मैंने यही बात की, एक मौलवी साहब निकले हैं और उन्होंने कहा कि इमामों की तनख्वाहों को चेक करो, इमामों के चंदों को चेक करो, जैसे कि पाकिस्तान में जो डॉलर आसमान पे गया है
ये इमामों की करप्शन की वजह से किया है। हाँ, पाकिस्तान में पेट्रोल नायाब हो गया है, ये इमामों की करप्शन की वजह से। शर्म तुमको मगर नहीं आती, खुद आप किधर से किधर पहुंच गए। हाँ, नाजमाबाद के एक दारुल इफ्ता में एक असिस्टेंट मुफ्ती के तौर पे रहने वाले आज बड़ी बड़ी बातें करते हैं और इमामों को चेक करवाते हैं। नहीं, गलत बात है, नामुनासिब है। अहले दीन की इज्जत बढ़ाओ। वैसे मुआशरे में जो तुम्हारी हालत है वो तुम जानते हो अच्छी तरह, और तुम कहते हो कि ये करो वो करो, कोई ज़रूरत नहीं है। और जो अल्लाह के दीन से लोगों को बदल करेगा, आप जानते हैं सहाबी ने कहा, इब्ने मसूद से लोगों ने कहा हर दिन तकरीर करें, हज़रत ने कहा नहीं करूँगा मैं तकरीर, जहाँ जहाँ ज़रूरत होगी वहाँ वहाँ करूँगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी यही अमल रहा है। तो उलमा के एहतराम, एक दूसरे की इज्जत, एक दूसरे के लिए जगह देना, एक दूसरे के लिए मकाम देना, इससे बहुत ज़्यादा बड़ा मकाम होगा। मिटा दो अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहो। क्या? मिटा दो अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहो, कि दाना खाक में मिलकर गुलो गुलजार होता है। समझ में आई बात? और रहमान बाबा का एक शेर है, तुम भी पठानी का, तुम भी पश्तों का दावा करोगे, आज मैं भी तुम्हें पश्तों सुनाता हूँ। हाँ, रहमान बाबा का एक शेर है, वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि बढ़ दे कुछ साता। क्या? बढ़ दे कुछ साता जी हमवारे दहकान कर पकड़ अजम का नकड़ी। अब करो इसका तर्जुमा। कहते हैं कि अपने सर को झुका के रखो ताकि कामयाब हो जाओ, इसलिए कि दहकान कर बड़ अजम का नकड़ी। जो किसान होता है वो फसल पहाड़ों में नहीं करता, किधर करता है? नीचे आगे करता है। समझ में आई बात? तो ये अल्लाह का निज़ाम है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने भी बाब कायम किया कि ये बाब है कि हर जगह हर बात मुंह खोल के करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ बातें इंसान वो मौके और महल की मुनासिबत से करता है, उसमें मुरव्वत और इज्जत का एहतराम भी ज़रूरी होता है। पढ़ो रिवायत जी। उबैदुल्लाह इब्न मूसा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के ख़ास उस्ताद हैं, कूफा में सबसे पहले सहाबा की तरतीब पे मुसनद जिन्होंने जमा की है वो यही उबैदुल्लाह इब्न मूसा हैं। 213 हिजरी में हज़रत का इंतकाल हुआ है और बहुत बड़े इमाम बुखारी के बड़े असातिज़ा और मुहद्दिसीन में से हैं। बात समझ में आई जी? وبه قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن اسرائيل عن ابي اسحاق عن الاسود قال قال ابن زبير كانت عائشة رضي الله تعالى عنها تسر الي كثيرا فما حدثت حضرت عائشة سے اسود نے کہا کہ حضرت صاحبہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے رازداری کی باتیں کرتی تھیں کانت عائشة تو تسر الی كثيرا سمجھ میں آئی بات حضرت عائشہ وہ تو آپ سے बातें करती थी। ये सवाल इब्ने ज़ुबैर ने किया है, अलकमा ने नहीं किया, इब्ने ज़ुबैर ने। तो फमा हद्दसत का फिल काबते, आपसे क्या बात हुई थी काबे के बारे में जो किसी को पता ना हो वो भी बताइए। कुल तो कालत ली, हजरत आयशा ने जवाब दिया, कालन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या आयशा, हे आयशा बात सुनो, लौला अन्न कौम के हदीस आहदेहिम, अगर तेरी ये कौम नई नई मुसलमान न हुई होती, قال ابن الزبير بكفر, किस चीज़ में इनका हदीस अहद हो गया है? कुफर में, कुफर के बहुत करीब है। अभी साल पहले किसी ने कुफर छोड़ा, किसी ने 6 महीने पहले छोड़ा, किसी ने 5 साल पहले छोड़ा, फ़र्क होता है। और कोई पैदा ही मुसलमान हुआ है, अल्लाह ने जो उसको इस्तकामत दी है, जो उसको इत्मीनान दिया है, बहुत बड़ी बात है। सूफी जी, ये भी एक बहुत बड़ा मसला है, वमा उती तुम मिनल इल्म इल्ला कलीला। दो बातों की वजाहत ज़रूरी है। एक, मैंने उस दिन उस हदीस को हदीस गदीर खुम कहा था, वो गदीर खुम की हदीस नहीं थी, वो तसामो हुआ है, वो हदीस तरतास है। हदीस गदीर खुम वो एक और हदीस है, तरद्दु फीकुम अमरैन, मैंने दो चीज़ें छोड़ी हैं, लन तुदिल्लु बिहिमा, जब तक पकड़े रहोगे नहीं भटकोगे, किताबुल्लाह व सुन्नत रसूल, इसे कहते हैं हदीस गदीर खुम। और बाज़ लोग दूसरी रिवायत में अहले बैत का भी जिक्र है, हमारे लिए हर दो हर एक उसमें मशाले राह है और हमारे लिए हिदायत का सर चश्मा है।
किसी से हमें इख्तलाफ नहीं। समझ में आई बात? खता तो तब है कि अर्ज़ मुद्दा जो करें, क्या खता तो तब है कि अर्ज़ मुद्दा जो करें, किसी को चाहते रहना कोई खता तो नहीं। हुसैन में तुम्हारा ठेका नहीं है, हुसैन हमारे हैं, हजरत अली हमारे हैं, और ये सारे अहले बैत के अलमबरदार और उनके उलूम के अमीन अहले हक उलमा हैं। तो दूसरी बात ये थी कि इल्म के बारे में ये अहम तरीन नुक्ता याद रखिएगा कि असल इल्म क्या है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं मुतशाबहात, और हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मुजद्दिद अल-फ़िसानी रहमहुल्लाह और बड़े बड़े लोग ये कहते हैं कि इल्म मुतशाबहात का भी मुसलमानों को हासिल हुआ है। क्या हुआ है? मुतशाबहात का इल्म भी मुसलमानों को हासिल हुआ है। लेकिन हज़रत शाह अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह जवाब देते हैं, और उसका जवाब ऐसा है कि वो जवाब अगर आपने याद रखा तो आपको परेशानी नहीं होगी। इल्म कहते हैं इत्मीनान कल्बी को। वर्रासिखून फिल इल्म यकूलूना आमन्ना बे कुल्लुम मिन इंद रब्बिना, जो रासिख होते हैं इल्म में वो कहते हैं ये तमाम की तमाम चीज़ों पे हमारा ईमान है, हमारा दिल इन पे मुतमईन है, और हर तालीम अल्लाह की तरफ से नाज़िल हुई है। वमा यज़्ज़करु इल्ला उलुल अल्बाब, और नहीं इसको समझ पाते मगर अकल वाले। अल्लाह ने जिनको अकल दी हो वो अल्लाह के उलूम पे इत्मीनान रखेंगे, यही उलूम इनके लिए सबसे बड़े उलूम। समझ में आई बात? हज़रत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का ये जवाब आपने हरगिज़ याद रखना है और भुलाना नहीं है कि उलूम, ख़ास तौर पे जब उनका जिक्र मुतशाबहात से आ जाए, ख़ास तौर पे जब उनका जिक्र अल्लाह के दीन की तरफ आ जाए, तो सबसे बड़ा जो इल्म का दर्जा है वो इत्मीनान कल्बी है। और दलील पेश करेंगे आप, और रासिखून फिल इल्म, जो इल्म में रासिख होते हैं उनके दिलों को इत्मीनान होता है। ठीक है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा से कहा, यह तुम्हारी कौम नई नई मुसलमान हुई है, अगर ये नई नई मुसलमान ना हुई होती तो फिर क्या होता? क़ाला इब्न ज़ुबैर बिकुफ़्रिन लनक़ज़्तुल काबता, मैं काबे को मुनहदिम कर देता, फ़जअलतुल्लाह बाबैन, दो दरवाज़े बनाता, बाबन यदखुलुन्नासो, एक में ऐसे के लोग दाखिल होते, वबाबन यखरुजून मिन्हु, और एक दरवाज़ा ऐसा होता जिसमें से लोग निकल रहे होते। फ़फ़अलहु इब्न ज़ुबैर, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर ने जब यजीद से बैत तोड़ी और मक्का मुकर्रमा में अपनी खिलाफत कायम की और अल्लाह ने उनको वहाँ पे इज़्ज़त और मकाम दिया, हज़रत ने मक्का मुकर्रमा में जो काबा थी उसकी तामीर को दोबारा किया और हज़रत आयशा के बताए हुए नक्शे के मुताबिक बनाया। बाद में बनू अब्बास वाले आए, उन्होंने फिर उसको अपने, बनू उमैया वाले आए, उन्होंने फिर अपने हिसाब से उसको बराबर किया। किसने किया? बनू उमैया ने। फिर बनू अब्बास आए और वो इमाम मालिक रहमतुल्लाह का जवाब जो खलीफा मंसूर ने कहा था कि इमाम मालिक आप इजाज़त दीजिए मैं काबे को दोबारा इस नक्शे पे लाता हूँ जैसे हदीस में मौजूद है, इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने कहा कि ए अमीर, मैं अल्लाह के घर काबा मुशर्रफ़ा को अमीरों का खिलौना बनाना नहीं चाहता, और अल्लाह से डरो और जैसा ये है बस वैसा ही छोड़ दो इसको। ये जो इमाम मालिक ने इस उम्मत पे एहसान किया है, ये एक एहसान ही काफ़ी है कि काबे के साथ छेड़छाड़ न करो और काबा जैसा है बस उम्मत के लिए वैसा छोड़ दिया जाए। जी जल्दी पढ़ो किताब। हाँ, कुछ मसले कुछ लोगों के लिए खास होते हैं, कुछ मसले कुछ लोगों के लिए खास होते हैं। आप दौरे हदीस के मसले सानिया वालों को समझाना शुरू कर दें तो वो बोलेगा मंच में गोए हम तंबूर है मंच में गोई, हाँ मैं क्या कह रहा हूँ और मेरा तंबूर कुछ और कह रहा है। और दौरे वाले भी आप हजरात में से कुछ हजरात इस तरह के हैं कि मुझे ख़तरा है कि खुदा ना खास्ता उनको यही ना ये पता हो कि ये हो क्या रहा है इधर। हाँ बिल्कुल मौजूद रहो, हाजिर दिमाग रहो और एहतसाब के साथ सवाब की नीयत से क्लास में बैठो। जी وقال علي رضي الله تعالى عنه حدث الناس بما يعرفون ذلك। हाँ, बाद लोग कहते हैं कि जी क्यों बार बार तुम बातें बयान करते हो, क्यों बार बार तुम हदीसें बयान करते हो। हजरत अली करमल्लाह वजहू बहुत बड़े हमारे दीन के सुतून हैं, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खास सहाबी हैं। हजरत ने फरमाया जो तुम्हें आता है ज़रूर बयान करो, क्या तुम चाहते हो कि अल्लाह और रसूल पे झूठ बोला जाए? कैसी बात है,
नहीं बयान करोगे तो लोग अपनी तरफ से बातें बनाएंगे, और जो अपनी तरफ से बनाएंगे वो अल्लाह और रसूल भी झूठ होगा या नहीं होगा। हाँ, अभी हमारे एक बहुत बड़े लीडर ने अपनी तकरीर में उल्टी सीधी लगाई है, हाँ इधर की उधर हजरत उमर के वाक़े को पैगंबर के साथ जोड़ दिया है। ये सब क्या है? ये दीन के बारे में कम इल्मी है और दीन को अपने लिए कोई ख़ास चीज़ ना समझते हुए सिर्फ दीन का टच देखे, क्या दीन का टच देखे अपना उल्लू सीधा करने वाली बात, उससे कोई गरज नहीं है कि आने वाला कसानी बादशाह कौन था, उसको सज़ा देने वाला उमर थे या अबू या पैगंबर थे, नहीं बस उसने अपने मामला सीधे करने। चलो अल्लाह ताला हमारे मुल्क के लिए खैर करे। तो ये बहुत गलत बात है। और हज़रत अली ने कहा कि जो तुम्हें आता हो वो लोगों को सिखाओ। क्या तुम चाहते हो कि अल्लाह और रसूल पे झूठ बोला जाए? नहीं चाहते तो आप सच बयान करेंगे ताकि झूठ ना बोला जाए। जी قال حدثنا ابي عبيد الله بن موسى عن معروف عن ابي طفيل عن علي رضي الله تعالى عنهما وبه قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم قال اخبرنا معاذ بن هشام قال حدثني ابي عن قتادة قال حدثنا انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم हज़रत मुआज़ इब्ने जबल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेतकल्लुफ़ साथी थे, हज़रत के साथ सफ़र में होते थे, और कई रिवायात में हज़रत का जिक्र आता है कि बिल्कुल तन्हाई के लम्हात में हज़रत इनसे प्यारी प्यारी बातें करते थे। चलो पढ़ो। हज़रत ने कहा मुआज़ बात सुनो। कहने लगा लब्बैक या रसूल अल्लाह वसादिक, हज़रत मेरी जान आप पे कुर्बान जाए, हुक्म कीजिए। जी قال يا معاذ قال لبيك يا رسول الله وسعديك قال يا معاذ قال لبيك يا رسول الله وسعديك ثلاثة قال ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله صدقا من قلبه يعني कि वो अपने इस दावे के अंदर सच्चा हो, सादिक हो, मुखलिस हो और उसका दिल गवाही दे रहा हो अल्लाह की वादानियत पे, रसूल की सदाकत पे। तो फिर पढ़ो। قال يا رسول الله حرمه الله على النار, कुछ चीजें छोड़ के आगे चले जाते हो मगर ये कि अल्लाह ने उसको हराम कर दिया है जहन्नम पे। अहले सुन्नत वल जमात का यही अकीदा है कि मुसलमान मोमिन जितना भी बड़ा आसी और गुनाहगार हो जाए लेकिन उसका अंजाम बिल आखिर अल्लाह ने मग़फ़िरत का वादा किया है। والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا। समझ में आई बात? अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मुसलमान को तो ये अल्लाह का वादा है, अगर इसमें किसी ने शक किया तो काफिर हो जाएगा, गुनाहगार हो जाएगा, इसमें शक की गुंजाइश नहीं है। लेकिन हाँ, रजा रखनी है, अल्लाह की रहमतों की उम्मीद रखनी है और अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी है, यही ईमान का तकाजा है। हज़रत मुआज़ ने कहा मैं लोगों को बताऊँ, फ़यस्तबशिरूना लोग खुश हो जाएंगे, काला इज़न यत्तकिलू ये लोग जो है तकिया कर लेंगे, ये लोग टेक लगा के हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएंगे कि बस हमारी मग़फ़िरत तो हो चुकी है और काम काज नहीं करेंगे, नमाज नहीं पढ़ेंगे, रोज़े नहीं रखेंगे और बोलेंगे कि हमारा जन्नत में प्लाट तो निकला है तो वो तो हमें मिलेगा। तो इसलिए अफसोस की बात फरमाया। नहीं, देखो कैसी प्यारी हदीस है, आपने फरमाया अमल भी ज़रूरी है। पैवस्तर शजर से उम्मीद है बाहर रख, अपना अमल करो और अल्लाह से फिर उसके नतीजे में खैर मांगो, ये है ईमान का तकाजा। जी हाँ, हज़रत मुआज़ ने फिर क्यों बताया लोगों को अगर मना किया था? हज़रत मुआज़ ने इसलिए बताया कि हज़रत मुआज़ अगर ये हदीस ना बता के दुनिया से चले जाते तो गुनाहगार होते। हाँ, और जो दीन की बातें छुपाता है उसकी वहीदात आप जानते हैं, इसलिए बयान किया है। जी وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر قال سمعت أبي قتادة قال سمعت قال سمعت أنس قال ذكر لي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة قال ألا أبشر به الناس قال لا إني أخاف الله ألا أبشر به بشر يبشر بشير سے آتا ہے نا خوشخبری دینا ألا أبشر به الناس جی قال لا إني أخاف الله أن يتكلوا हाँ, मैं डरता हूँ कि ये लोग सारे के सारे काहिल हो जाएंगे और इबादत और अमाल छोड़ देंगे। बाबुन अल हया व फिल इल्म, ये बाब है कि हया ज़रूरी है इल्म के अंदर, लेकिन हया का इल्म में जो मेयार है वो आम हया के मुकाबले में मुख्तलिफ है। आवाम के अंदर जो हया मानी जाती है
वो शर्माने को कहते हैं, आवाम के अंदर जो हया मानी जाती है वो नए लोगों से छुपने को कहते हैं। हालांकि इल्म हया की तारीफ़ ये नहीं है, बल्कि मैंने आपको ये तारीफ़ लिखवाई थी कि ये मलकतुन, ये एक ऐसा मलका है, तअमुरुल मरआ बे अफ़ालिल महमूदा व तजतनिबु बिहिल मरउ अनिल अफ़ालिल मज़मूमा या ख़सालिल मज़मूमा। हया ऐसे मलके को कहते हैं जो आदमी को अच्छे कामों पे मजबूर करती है और बुरे कामों से रोकती है। अब समझ में आई बात? अब जब इस तारीफ के ज़मन में आप अलहया व फिल इल्म देखेंगे तो वो सारे के सारे मसले जिसका ताल्लुक इंसान के तहारत से है, वो सारे के सारे मसले जिसका ताल्लुक इंसान की ज़िंदगी के अहम तरीन अरकान और इबादात से है, उसमें अगरचे वो मसाइल मस्तूर ही क्यों ना हो, लेकिन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा ने एक दफ़ा फरमाया, अनसार की ख़वातीन बहुत अच्छी ख़वातीन हैं, इसलिए कि वो अल्लाह के दीन में किसी चीज़ को ख़ातिर में नहीं लाती और हर किस्म का मसला पूछ लेती। ये है इल्म का असल तकाज़ा कि जहाँ ज़रूरत हो, जहाँ गुमराही का ख़तरा हो, जहाँ आपकी इबादत और आमाल का सवाल हो, वहाँ पर किसी किस्म के घबराहट के बग़ैर आदमी सवाल कर ले। ये है इल्म के तकाज़ों में से। ये नहीं कि वो शागिर्द सारा साल बैठा हुआ है और उस्ताद से न कभी उसने बात की, ना उसने कुछ पूछा और ना ही वो कुछ पूछना चाहता है। ये तो उचाट हो चुका है, ये तो मजबूर हो चुका है, पकड़ के आपने बांध दिया है इसको इधर, वरना ये पढ़ने के लिए तो अल्लाह आलम इसका अपना बस होता तो तब का भाग चुका होता। ऐसे इल्म हासिल नहीं होता, बल्कि इल्म के लिए आपको कुछ नकलो हरकत करनी पड़ेगी, दिमाग चलाना पड़ेगा, और जहाँ समझ में नहीं आती उस्तादों से रहनुमाई लेनी हो। समझ में आ गई बात? जी। हाँ, देखो इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह कैसे अजीब बात करते हैं, फरमाते हैं जो बगैर किसी वजह के ऐसी शर्माता है वो भी इल्म हासिल नहीं कर सकता, और जो अपने आप को कोई चीज़ समझता है कि आई नो दिस फ्रॉम यू, क्या आई नो दिस फ्रॉम यू, ये मत तुमसे ज़्यादा जानता हूँ, उसको अक्सर कुछ पता नहीं होता है, वो भी इल्म हासिल नहीं कर सकता, इसलिए कि वो इस फितने से बाहर नहीं निकल रहा कि मैं तुमसे ज़्यादा जानता हूँ। वो निकलेगा तो कुछ जानेगा ना, तो पहले दिन से उसको ये खन्नास है कि मैं तेरे से बड़ा आलिम हूँ तो क्या सीखेगा वो तुमसे, इसलिए फरमाया मुस्तकबिर को भी इल्म हासिल नहीं होगा। जी। وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها نعم النساء نساء الأصفار لم يمنعهن الحياء وأن يتفقهن في الدين। हाँ, इससे वो वाली हया मुराद है जो शर्मा शर्मी होती है। हज़रत आयशा ने फरमाया क्या ये खूब ख़वातीन है कि आज हमारे दीन में जो कितने बड़े बड़े मसाइल हैं किताबुल हैज़ व निफास के, इस्तेहाज़ा के, अगर ये ना होते तो कौम गर्क हो जाती। हाँ, टोल वो गलत कारण सर, लेकिन ये ज़रूरी था और ये ख़वातीन की मेहरबानी, ख़ास तौर पर हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उनका इस मामले में बहुत बड़ा दीन पे एहसान है और किरदार है कि सही तहारत के उसूल उन्होंने बता दिए। जी। وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال اخبرنا ابو معاويه قال حدثنا هشام عن ابيه عن زينب بنت ام سلمة عن ام سلمة رضي الله تعالى عنهما قال جاءت ام سليم الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ان الله لا يستحي من الحق فهل على المراه من غسل اذا احتلمت فقال النبي صلى الله عليه وسلم اذا رات الماء فغضت ام سلمة تعني وجهها وقالت يا رسول الله او تحتلم المراه قال نعم تربت يمينك فلما يشبهها अल्लामा ऐनी रहमतुल्लाह खातून के अहतलाम के कायल नहीं है, और फरमाते हैं कि इसमें कुछ सिलसिला इस तरह है कि खातून का जो कैफियत हैं वो मर्द की कैफियत से कदर मुख्तलिफ हैं, लेकिन बात यह नहीं है, बात यह है कि सवाल यह है कि खातून के जिस्म में मादा है या नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि मादा है, और खातून ने पूछा कि कैसे खातून का इहतलाम होता है, ये सवाल हो रहा है ना, और ये बड़ी अजीब बात है, तफसीलात में तो इसके हम नहीं जा सकते, लेकिन बज़ाहिर ऐसा मालूम होता है कि खातून और इहतलाम कोई ख़ास ताल्लुक़ नहीं है आपस में, लेकिन हज़रत ने फरमाया कि है, तो उम्मे सुलेम ने पूछा कैसे, तो फरमाया कि क्या पश्तों में जैसे कहते हैं मिराज शे, क्या मिराज शे दा माशुम पमूर पसीसन गजी तरीबत यदा के फ़कई फ़ैज़हबुलवलदु अला उम्मेहा। पश्तो में इसका तर्जुमा सही हो सकता है, मिरातशे
द माशूम मोर पसीसन गजी, समझ में आ रही है बात? कैसे होता है? वाईफाई से जाता है, कुछ तो होता है, ठीक है। तो उसके लिए कुछ ना कुछ तो सिलसिला ऐसा चाहिए कि अल्लाह के हुक्म से वो जो मादा है वो शक्ल इख्तियार करे, और वो शक्ल कभी बाप की इख्तियार होती है, कभी माँ की इख्तियार होती है। तो पता चला कि खातून को भी मादा है और खातून को भी इख्तलाब होता है, समझ में आई बात? तेरे हार्ट टूटे कि ये जो, यानी तुम क्यों इस बारे में इतनी ज़्यादा तफसीलात पूछ रही हो, नाराज़गी का इजहार है। लेकिन जवाब आपने दे दिया कि ज़रा सोचो कि बच्चा खातून की शक्ल पर कैसे चला जाता है। यह है बाबुल हया फिल इल्म के तकाज़े के ऐसे मसाइल बयान करना जो बयान करना आसान काम नहीं है। جي وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان من الشجر شجره لا يزد ورقها وهي مثل المسلم حدثني ما هي فوقع الناس في شجر البادل ووقع في نفسه انها النقله قال عبد الله فاستحييت قالوا يا رسول الله اخبرنا بها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي النقله قال عبد الله فحدثت ابي بما وقع في نفسي فقال لا ان تكون قلتها احب الي من ان يكون لي كذا وكذا فامر استحيى فامر غيره بالسؤال وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن الاعمش عن منذر الثوري عن محمد بن الحنفي عن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه قال كنت رجلا مدا فامرت المقداد ان يسال النبي صلى الله عليه وسلم فساله فقال في حضرت علي جوكي اپ صلى الله عليه वसल्लम के दामाद हैं, और जाहिर बात है कि कुछ रिश्तों के भी तकद्दस होते हैं, एहतराम होते हैं, हया होती है। हज़रत अली ने मिक़दाद इब्न अल-अस्वद से एक मसला पूछवाया था, जवाब आपके सामने है। वुज़ू होना ज़रूरी है, वो पानी की तरी जो मुलाअबत के वक्त इंसान में जाहिर होती हो उससे गुस्ल नहीं है, वुज़ू ज़रूरी है। जी باب ذكر العلم والفتيا في المسجد وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث بن سعد قال حدثنا نافع عن مولى عبد الله بن عمر بن الخطاب عن عمر عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهم أن رجلا قام في المسجد فقال يا رسول الله من أين تأمرنا أن نهل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يهل أهل المدينة أن نهل هم إحرام कहां से बांधेंगे فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يهل أهل المدينة من ذي الحليفة आबार अली ज़ुल्हलेफ़ा मकाम है वहाँ पे, वहिल्लु अहलु शामी मिनल जुहफ़ा वहिल्लु अहलु नजद मिन क़र्निन। और वक़ाल इब्न उमर वयज़ुमून अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला वहिल्लु अहलु यमनी मिन यलमलम। हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान बांग्लादेश वाले भी, उनका मीकात भी यलमलम है। यलमलम के अंदर से गुजरना ज़रूरी नहीं है, यलमलम के बराबर और सीध में से जो गुजरेगा उसके ऊपर लाजिम है कि वह अहराम बांधेगा, नहीं बांधेगा तो वह गुनाहगार होगा। इल्ला ये कि उसकी नीयत हज या उम्रे की ना हो, उसकी नीयत जद्दा की हो, उसकी नीयत मज़ाफ़ात मक्का की हो, तो वो जा सकता है, वहाँ जाके फिर अहराम बांध के आगे चला जाए। मसला बिल्कुल वाज़ह है। जी हज़रत उमर ने इस रिवायत में बयान नहीं किया, लेकिन दूसरी रिवायत में यलमलम का जिक्र बिल्कुल वजाहत के साथ मौजूद है। जी باب من جاب سائر ابي اكثر مما سال وبه قال حدثنا ادم قال حدثنا ابن ابي ذئب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم حا وعن الزهري عن سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم ان رجلا ساله ما يلبس المحرم فقال لا يلبس القميص ولا العمامه ولا السراويل ولا الزهري आप जरा गौर कीजिएगा ان رجلا ساله ما يلبس المحرم एक आदमी ने सवाल किया कि हज़रत एहराम मुहरम वाला आदमी कैसे कपड़े पहनेगा। फ़काल ला यलबसुल कमीसा कमीस भी नहीं पहनेगा, वलल इमामा इमामा भी नहीं पहनेगा, वलल सरावीला सलवार भी नहीं पहनेगा, वलल बुरनसा टोपी भी नहीं पहनेगा, वला सौबन मसहुल वरसो और नहीं खुशबूदार घास वाली कपड़े पहनेगा, वल ज़ाफ़रान और जिन कपड़ों पर ज़ाफ़रान लगी होती है वो भी नहीं पहनेगा। यहाँ पर ख़ास बात आपने याद रखनी है कि साहिल का सवाल एहराम के बारे में और पैगंबर का जवाब एहराम में मना वाले लिबास के बारे में। क्यों ऐसा है? कहते हैं कि साहिल को तालीम फरमाते हैं कि कुछ मसाइल महदूद करने के लिए सवाल मुख्तलिफ होता है। एहराम क्या, मुहरिम क्या कुछ पहन सकता है? मुहरिम दुनिया की हर चीज़ पहन सकता है। मसलन मुहरिम अपने कंधे पे बस्ता ले सकता है, मुहरिम जूते पहन सकता है, मुहरिम घड़ी पहन सकता है, मुहरिम चश्मा पहन सकते, किस चीज़ का नाम लेंगे?
हाँ कुछ चीजें ऐसी हैं जो नहीं पहन सकता, उसका बयान करना जरूरी है। फरमाया कमीज नहीं पहनेगा, शलवार नहीं पहनेगा, सर नहीं ढकाएगा इस तरह, और सिला हुआ कपड़ा नहीं पहनेगा। तो ये पैगंबर की हिकमत का ऐन इजहार है कि साहिल का सवाल कहीं और से, लेकिन इसका ज्यादा जामे जवाब इस तरफ से दिया जा सकता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब इस तरफ से, समझ में आई बात जी? हाँ बिल्कुल। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह का यही मसलक है कि अगर किसी के पास जूते ना हो तो वो अपने मोज़ों को टखनों से नीचे काट ले। हमारा भी अल्हम्दुलिल्लाह जमहूर का यही इजमा है कि अहराम की हालत में टखनों का खुला होना ज़रूरी है, और यह हदीस है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लह, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم حل مشكلاتنا واقض حاجاتنا وادفع عنا بلياتنا واشف مرضانا واسمع دعواتنا إنك سميع الدعاء. حضرت علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حق میں دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ حضرت کے درجات بلند فرمائے، اور تمام جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. ہمارے حضرت مولانا سہیل صاحب کی ساس صاحبہ، उनको कुछ बीमारी हुई है, फालिज का अटैक हुआ है, दुआ कीजिए अल्लाह ताला उनको भी सेहत दे। अल्लाहु खैरुन हाफिज़ा व हुवा अमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमईन।